हेलो फ्रेंड्स, मैं अफशा इकबाल आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल ऑल इन वन पर। आज का हमारा क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे छोटा रेलवे स्टेशन कौन सा है। दुनिया का सबसे छोटा रेलवे स्टेशन कौन सा है, तो आइए देखते हैं। दुनिया का सबसे छोटा रेलवे स्टेशन आईबी स्टेशन है। दुनिया का सबसे छोटा रेलवे स्टेशन आईबी स्टेशन है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। थैंक यू।